Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट जनवरी 12 रु राज्य में कमिब शीत बढ़ तापमात्रा सेपटे आसूची आउ एक लघुचाप एने सतर्क सूचना देछि पाणीपाग विभाग जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखचोंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तबे जनवरी 12 रु राज्य में सर्वनिम्न तापमात्रा 2 रु 4 डिग्री बढ़िया सहित शीत कमिब एने पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जायछि घन कुहुडी नै सुंदरगढ़ कंधमाल और कोरापुट आदि 3 जिला को येलो वार्निंग जारी कर जायछि संबलपुर झारसुगुड़ा बलांगीर गंजाम और कलाहांडी में मध्यम धरण कुहुड़ी अनुभूत होवार संभावना रही अभ्यंतरण ओडिशा रे तापमात्रा वृद्धि पाइब बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान कर शीत कमिया सहित घन कुहुड़ी बढ़िब रास्तार दृश्यमान क्षमता कम रहिब तेज जनवरी 12 आसंता रविवार ठारू राज्य में रातिर सर्वनिम्न तापमात्रा 2 रु 4 डिग्री बढ़िया सहित शीतर प्रकोप कमिजिव ए संपर्क में पाणीपाग विभाग पक्षरु पूर्वानुमान कर उपकूल समेत अभ्यंतरण ओडिशा रे तापमात्रा वृद्धि पाइब बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान कर शीत कमिया सहित घन कुहुड़ी माड़ी आसिब रास्तार दृश्यमान क्षमता कमिजिव घाटी रास्ता और दुर्घटना प्रवण रास्तार राति 2 सकाल 10टा पर्यंत नजर रखा परिवहन विभाग सतर्क सूचना जारी कर घन कुहुड़ी नहीं सुंदरगढ़ कंधमाल और कोरापुट आदि 3 जिला को येलो वार्निंग जारी कर संबलपुर झारसुगुड़ा बलांगीर गंजाम और कलाहांडी में मध्यम धरण कुहुड़ी अनुभूत होवार संभावना रही सेपटे पुणी एक लघुचाप नहीं संभावना पाणीपाग विभाग सूचना देछि।